وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها السماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين.
والصلاة والسلام وتحية والإكرام على أشرف الخلق سيد المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صلوات على محمد وعلى محمد. ہماری گفتگو کا موضوع ہے توحید. کل شرک کے بارے میں کچھ مطالب میں نے پیش کیے تھے آپ کے سامنے کہ شرک کتنا بڑا گناہ ہے. گناہ کبیرہ ہے اور اتنا بڑا گناہ ہے شرک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو غفور ہے رحیم ہے تمام گناہ بخشنے والا ہے, شرک ایک ایسا گناہ ہے کہ پروردگار اسے نہیں بخشے گا, خود اس نے کہا. دیکھیے جیسا کل میں نے کہا تھا کہ توحید سمجھنے کے لیے اس کی ضد شرک کا سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. توحید کی اقسام کی ہیں علماء نے. ایک مرتبہ انسان ایمان لاتا ہے اللہ کی ذات پر, اس کی ذات میں کسی کو شریک قرار نہیں دیتا. اس طرح کا شرک بہرحال عام مسلمانوں میں نہیں پایا جاتا, یعنی تمام مسلمان ہیں جو اللہ کو ایک مانتے ہیں ذات کے اعتبار سے, ذات پروردگار ایک ہے, اسے کہتے ہیں توحید ذاتی. ایک ہے, کئی خدا نہیں ہیں, دو خدا نہیں ہیں. کیا دلیل ہے ہمارے پاس کہ خدا ایک ہے, دو خدا نہیں ہے یا دو سے زیادہ خدا نہیں ہے؟ عقلی اعتبار سے بعض لوگ بچوں کو گمراہ کرنے کے لیے, نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے کچھ الٹے سیدھے اشکالات سوالات کرتے ہیں تاکہ بچے اسے گمراہ ہو جائیں. دینیات میں یہ سکھایا گیا ہے کہ اگر دو خدا ہوتے تو آپس میں جھگڑا ہوتا اور زمین اور آسمان کا نظام درہم اور برہم ہو جاتا, درہم برہم ہو جاتا, ختم ہو جاتا. تو اس پر بچوں کو گمراہ کرنے کے لیے, نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ کہا جاتا ہے, جو ملحد لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ دو خدا ہوتے ہماری طرح نہیں ہے, آپس میں مل جل کے کام چلا لیتے ہو, جھگڑا کیوں کرتے ہو؟ یہ انسان ہے آپس میں جھگڑا کرتا ہے, دو خدا ہوتے آپس میں مل جل کے چلا لیتے. اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھیں آپ, عقلی اعتبار سے صرف تین صورتیں ہمارے سامنے ہیں, چوتھی کوئی صورت نہیں ہے. اگر ہم فرض کرنا محال نہیں ہے, مقام استدلال میں اللہ کا شریک بھی فرض کر لیا جاتا ہے, بعد میں پھر اس کے بطلان پر دلیلیں دی جاتی ہیں. فرض کریں کئی خدا ہیں, ایک سے زیادہ خدا ہیں, یہ جو کئی خدا ہیں ایک سے زیادہ خدا ہیں, ان سب نے مل کر اس کائنات کو بنایا ہوگا, ایک یہ فرض ہے. دوسرا فرض یہ ہے کہ آپس میں کام جو ہے وہ بانٹ لیا ہوگا, مطلب کسی نے پانی خلق کیا, کسی نے انسان کو پیدا کیا, کسی نے ہوا کو پیدا کیا, یہ دوسری شکل ہے. تیسری شکل و صورت یہ ہے کہ اللہ ایک ہے, دو نہیں ہے, دو سے زیادہ نہیں ہے. اگر ہم یہ مانیں کہ کئی خدا ہیں اور سب نے مل کر اس کائنات کو پیدا کیا ہے, تو آپ کہیں نہ کہیں تو اختلاف ہوگا.
अगर हर जहत से, हर जहत से इन कई खुदा में इत्तेहाद है, हर एतबार से कहीं पे उनमें कोई इख्तलाफ नहीं हो रहा है, हर तरह से इत्तेहाद है, तो हम कहने को कह रहे हैं कई खुदा है, हकीकत में वो एक है। ये जब कई खुदा का तसव्वुर या दो खुदा का तसव्वुर उस वक्त आएगा कि जब कहीं ना कहीं इख्तलाफ हो जाए, मानना पड़ेगा। अगर इख्तलाफ नहीं, हर एतबार से दोनों एक तरह हैं, कुदरत में बराबर, इल्म में बराबर, हयात में बराबर, सब में बराबर हैं, तो इसका मतलब है ज़बानी ज़बान से तो हम कह रहे हैं कई खुदा, हकीकत में एक है। दोइयत का तसव्वुर ये उसी वक्त आएगा जब कहीं ना कहीं इख्तलाफ हो जाए। तो अगर कई खुदा सब ने मिलकर बनाया तो उसका एक फ़लसफ़ी दलील और बुरहान उलमा ये देते हैं कि सब ने अपनी अपनी तरफ से वजूद दिया, हर मौजूद को सब ने, तो फिर वो एक मौजूद के कई कई वजूद हो जाएंगे जो हमारी अक्ल में आ ही नहीं सकते, नहीं हो सकता, इख्तलाफ हो जाएगा, दरम बरम हो जाएगा। और अगर ये कहा जाए नहीं आपस में उन्होंने काम बांट लिया होगा बड़े प्यार और मोहब्बत से, किसी ने आसमान को पैदा किया, किसी ने ज़मीन को पैदा किया, किसी ने हवा को, किसी ने चाँद को, किसी ने सूरज को, अपना अपना काम बांट लिया जाकर, अगर इस तरह का हो तो फिर निज़ाम कई होंगे, एक निज़ाम नहीं होगा, मुख्तलिफ़ निज़ाम होंगे। ये कायनात में जो वहदत निज़ाम नज़र आ रहा है, यानी इस तरह से कि हर चीज़ दूसरे से मरबूत है, बंधी हुई है, ये कायनात का जो वहदत निज़ाम है, निज़ाम में एक वहदत पाई जा रही है, ज़मीन, चाँद, सितारे, ये निज़ाम है, सब में एक वहदत है कि ज़र्रा बराबर अगर ज़मीन की हरकत में कमी आ जाए तो ख़त्म हो जाए, चाँद की हरकत में कमी हो जाए, सब एक दूसरे से बंधे हुए हैं, सब का निज़ाम एक है। ये जो निज़ाम है, जो एक निज़ाम है, खुद ये दलालत कर रहा है कि कई खुदा नहीं है, एक खुदा है जिसने एक निज़ाम को पैदा किया। कायनात का निज़ाम आप देख लें, सब एक दूसरे से मरबूत है, सब एक दूसरे से मिले हुए हैं। बहरहाल खुदा की वहदानियत पर जो दलीलें हैं और वजूद खुदा पर जो दलीलें हैं वो वाज़ह, रोशन और आश्कार हैं, बहुत ही ज़्यादा, उन्हें ज़्यादा हमें डीप में जानने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फितरत इंसान इस बात का तकाजा करती है, फितरत के अतबार से दलीलें हैं। लेकिन फिर भी बहरहाल कुछ लोग शक व शुबहात ईजाद करते हैं, तो उसकी वजह से उलमा जो उसका जवाब भी देते हैं। जब मशहूर है एक फ़लसफ़ी, बहुत बड़े आलिम थे, वो किताब लिख रहे थे, वो नौकरानी झाड़ू देने के लिए आई, उन देखा मौलाना किताब लिख रहे हैं, कहा क़िबला क्या लिख रहे हैं, कहा किताब, का कौन सी, कहा तुमसे क्या मतलब, अरे बता तो दीजिए आप कौन सी किताब लिख रहे हैं, कहा वजूद खुदा पर दलीलें जमा कर रहा हूँ। मौलाना ने कहा, तो नौकरानी कहते आफिल्ला शक्कुन फातिरु समावात वल अर्ध, क्या आपको अल्लाह के बारे में शक है जो ज़मीन और आसमान का पैदा करने वाला है, कि आप दलीलें लिख रहे हैं। तो गौर कर, उन्होंने सब फाड़ के फेंक दिया कि दलील तो उसके ऊपर दी जाती है कि जो अम्र मशकूक हो, तो बिल्कुल वाज़े और रोशन है, बिल्कुल हमारी फितरत के ऐन मुताबिक है, बिल्कुल वाज़े, अल्लाह एक है, अल्लाह मौजूद है, उसका वजूद भी और उसकी तौहीद, ज़ात खुदा की एक है। तौहीद अफ़ाल, अल्लाह अपने अफ़ाल में किसी का मोहताज नहीं है, आज़ाद है बिल्कुल, जो चाहे करे, जो चाहे ना करे, कोई उसे मजबूर नहीं कर सकता। तौहीद सिफात, अल्लाह की जो सिफात हैं, सिफात सबूतिया ज़ातिया हों या इजाफिया हों, दो तरह की सिफात, यानी एक सिफात ऐसी है जो अल्लाह की ऐन ज़ात है, उसकी ज़ात से जुदा नहीं, जिसे इल्म ऐन ज़ात खुदा है, कुदरत ऐन ज़ात खुदा है, हयात ऐन ज़ात खुदा है, उससे जुदा नहीं है, ये सिफात सबूतिया ज़ातिया कहलाती है। एक इजाफिया कहलाती है, उसमें क्या होता है, उसमें एक बीच में कड़ी आ जाती है, मसलन अल्लाह खालिक है, अल्लाह राजिक है, ये जो सिफत है खालिक होने, खालिकियत की या रज़ाकियत की, जाहिर सी बात अल्लाह उस वक्त खालिक होगा जब मखलूक हो, अल्लाह उस वक्त राजिक होगा जब कोई मरजूक हो, इसमें भी अल्लाह का कोई शरीक नहीं है, इसमें भी कोई शरीक नहीं अल्लाह का, शरीक फिल एतात, एतात भी अल्लाह की है, एक शिर्क फिल इबादत, इबादत सिर्फ सिर्फ अल्लाह की, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं कर सकते। अब आप देखें दोनों चीज़ अगर हम एक साथ लेकर चलें, यानी दिन और रात दोनों को लेकर चलें, तौहीद और शिर्क दोनों को लेकर चलें, तब ये अकीदा
بہت ہی واضح اور روشن ہوگا. میں نے کل عرض کیا تھا کہ شرک کا سمجھنا بے انتہا ضروری ہے. وہ روایت بھی میں نے پڑھی تھی امام جعفر صادق علیہ السلام کی کہ جس میں آپ نے فرمایا کہ بنو امیہ نے لوگوں کو اجازت دے دی کہ تعلیمات ایمان حاصل کریں لیکن رکاوٹ بنے کہ لوگ شرک کو سمجھ سکیں. نہیں سمجھنے دیا امت کو بنو امیہ نے کہ شرک کیا ہے. اسی وجہ سے آج بہت سے مسلمان اسی بیماری میں گرفتار ہیں. ہم مشرک مگر اپنے آپ کو موحد کہہ رہے ہیں, اور جو واقعین موحد ہے, واقعین جو توحید کا ماننے والا ہے, اس کے اوپر شرک کا الزام لگا رہے ہیں. تو دونوں کو ایک ساتھ لے کر چلیں تو اس طریقے سے اگر ہم اپنی گفتگو کو تقسیم کریں شرک کے اعتبار سے تو ایک نظری, پہلی تقسیم شرک کی ہوگی, شرک نظری اور شرک عملی. شرک نظری یعنی عقیدے میں شرک, اس کا عمل سے کوئی تعلق نہیں, عقیدے میں شرک ہو. انسان کئی خدا مان رہا ہے, جیسے کہ کرسچن تین کے یہاں تثلیث کا نظریہ ہے, یا کوئی تین سے زیادہ خدا مانے. یہ جو شرک نظری ہے, عقیدے میں انسان مشرک ہے, اس کی تین قسمیں ہیں. شرک فی الذات, خدا کی ذات میں کوئی کسی کو شریک قرار دے دے, جس طریقے سے عیسائیوں نے جناب عیسیٰ کو قرار دیا یا کسی اور کو کوئی قرار دے دے, ایک تو یہ. دوسرا شرک صفاتی, اللہ کی صفات عین ذات ہے, اللہ کی صفات یعنی اس کی ذات سے جدا نہیں ہے. یہ ایک مسئلہ ہے اشاعرہ معتزلہ اور امامیہ کے درمیان. ہمارا کیا نظریہ ہے کہ اللہ کی جو صفات ہیں, صفات ثبوتیہ جنہیں کہا جاتا ہے, ذاتیہ عین ذات ہے, اس کی ذات سے جدا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ علم الگ ہے اور ذات خدا الگ ہے, قدرت الگ ہے ذات خدا الگ ہے, حیات الگ ہے ذات خدا الگ ہے, نہیں, علم عین ہے ذات خدا ہے, دونوں ایک ہیں. تو اس میں بھی اگر کوئی الگ الگ مان لے تو وہ بھی مشرک کہلائے گا. تیسری قسم ہے شرک کی, جسے کہتے ہیں شرک, صلوات پر محمد و آل محمد, شرک در ربوبیت, ربوبیت میں شرک. کوئی غلط کئی رب ہیں, کسی نے آسمان کو پیدا کیا, کسی نے ہوا کو بنایا پیدا کیا, کسی نے پانی کو بنایا, کئی لوگ شریک ہو گئے, یا اللہ ایک ہے مگر کئی لوگوں نے اللہ کی مدد کی, اللہ کی کمک کی, اللہ نے لوگوں سے مدد لے کر, لوگوں سے کمک لے کر یہ سب کچھ بنایا, یہ بھی شرک ہے. تو شرک نظری اس کی تین قسمیں ہو گئیں. اگر کوئی کسی کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کی ذات میں کوئی شریک ہے, کوئی اس کا بیٹا ہے, کوئی اس کا باپ ہے, کسی طریقے سے بھی, یہ بھی مشرک ہے. صفات میں یہ بھی مشرک ہے, صفات عین ذات ہیں, ربوبیت اس میں بھی واحد ہے, اکیلا ہے, تنہا ہے, کائنات کو خلق کیا اس نے, تنہا خلق کیا, اکیلے خلق کیا, کوئی بھی اس کا ساتھی نہیں تھا, کوئی بھی اس کا وزیر نہیں تھا. دوسرا شرک عملی, یہ جو شرک عملی ہے اس کی بھی دو قسمیں ہیں. شرک مقام عبادت میں, اللہ کے علاوہ, یعنی اب وہ تو نظری تھا, یعنی عقیدے میں انسان مانا, عقیدہ بنائے ہوئے مثال طور پر کہ اللہ ایک سے زیادہ ہیں, یا اللہ نے کائنات کو پیدا کیا تو کسی کی مدد لی وغیرہ وغیرہ, یا مستقل ہیں, یہ تو تمام چیزوں صرف نظریہ ہے, عقائد ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. لیکن شرک عملی جس کا تعلق عمل سے ہے, کام سے, اس میں پہلی قسم جو ہے شرک عملی کی, صلوات پر محمد و آل محمد, پر شرک عمل میں, اس شرک عملی کی دو قسمیں, ایک شرک جلی, ایک شرک خفی, یہ دو قسمیں. شرک جلی یعنی واضح, روشن, آشکار, کوئی کسی کو اللہ کا شریک قرار دے, بتوں کو اللہ کا شریک قرار دے, یا اس کے علاوہ کسی اور کو اللہ کا شریک قرار دے. اور ایک شرک خفی ہے جو
बहुत ही ज़्यादा आम है और इसमें बहुत से मोमिनीन भी गिरफ्तार हैं। हमारे यहाँ शिर्क जली तो नहीं है, अगरचे गैर हमारे ऊपर निज़ाम लगाता है, शिर्क खफी पाया जाता है। ये जो शिर्क तकसीम की है, शिर्क अमली, अमल जो है वो शिर्क हो जाए, वो इबादत में हम किसी को शरीक करार दें, ये तो शिर्क जली है। शिर्क जली यानी इबादत अल्लाह की, इय्याका नअबुदु इय्याका नस्तईन। अब अगर कोई गैरुल्लाह की इबादत करे, जाहिर सी बात है मुशरिक है, रुकू सिर्फ अल्लाह के लिए है, सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए है, तो रुकू अल्लाह को करना है, सजदा अल्लाह को करना। अब गैरुल्लाह को रुकू नहीं किया जा सकता, गैरुल्लाह को सजदा नहीं किया जा सकता। कर रहा है कोई तो इस्लामी तालीमात की बुनियाद के ऊपर वो मुशरिक है। इबादत सिर्फ अल्लाह की, गैरुल्लाह की इबादत नहीं हो सकती, सजदा सिर्फ अल्लाह का। अब बाज़ लोग लाते हैं दलीलें इधर से लेके आते हैं, सजदे ताज़िमी कर रहे हैं, हमारी नीयत में नहीं है। देखिए नीयत वियत के इंसान ज़ाहिर को देखता है, मना किया है आइम्मा ने, मना किया है पैगंबर ने, मना किया है उलमा ने, मना किया है कुरान ने, मना किया है। इबादत सिर्फ अल्लाह की जाए, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं, सजदा सिर्फ अल्लाह का, गैरुल्लाह का सजदा नहीं। तो अगर गैरुल्लाह जो भी हो, अगर कोई सजदा कर रहा है तो सही नहीं है। बाज़ लोग तौजीह पेश करते हैं कि ये सजदा सजदे ताज़ीमी है, जैसा फ़रिश्तों ने जनाब आदम को किया था। तो उसका जवाब हमारे उलमा ने दिया कि पहली बात तो ये कि हमारी शरीयत और है, जनाब आदम की शरीयत और थी। हमारी शरीयत यानी शरीयत मुहम्मदी में, जिसके लिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हलाल मुहम्मदिन हलाल इला यौमिल क़यामा, हराम हो हराम इला यौमिल क़यामा, वो उसमें दिखाएं, उसमें साबित करें। तो ये जो शिर्क फिल इबादा है, ये अल्लाह की इबादत में कोई शरीक ना हो, इसकी दो किस्में, जली और खफी। जली या रोशन, बिल्कुल वाज़े आशकार अल्लाह की इबादत। उसी तरीके से इस्तियानत आ जाते हैं यहाँ पर। मैं आऊँगा अगर शिर्क खफी के मैं आऊँगा, अब यहाँ को पर एक लम्हे के लिए रुकें। ये लफ्ज़ शिर्क शिर्क सुनते चले आ रहे हैं, कुरान में इसका क्या हुक्म है ये एक अलग बहस है, फिक्र के एतबार से मुशरकिन का क्या हुक्म है ये एक अलग बहस है। ये शिर्क की इब्तिदा कहाँ से हुई, शुरुआत कहाँ से हुई शिर्क की? जाहिर सी बात है सबसे पहले जनाब आदम उद तौहीद का पैगाम लेकर आए। इसमें मुहक्किकीन का कहना है कि ये बता पाना बहुत ही मुश्किल है कि शिर्क की शुरुआत कहाँ से हुई। मत तीन नज़रिए उलमा ने बयान किए हैं, इम्कानी, हो सकता है यहाँ, हो सकता है यहाँ, हो सकता है यहाँ। एक मशहूर और मारूफ नज़रिया ये है कि जनाब नूह जब तूफ़ान आ चुका, वो 80 आदमी जिनको नजात मिल गई, इनकी जब औलाद बढ़ी तो इन्हीं लोगों में से वो मुशरिक पैदा हुए, शिर्क को ईजाद किया। सवाल उठता क्यों ऐसा हुआ, ये इंसान मुशरिक क्यों बन गया? यानी जिसकी फितरत तौहीद है, कुल्लु मौलूदिन यूलद अला फितरतिल इस्लाम, इस्लाम की फितरत क्या नहीं तौहीद, तो कैसे मुशरिक हो गया, क्यों मुशरिक बन गया इंसान? तो उसके ऊपर उलमा ने यह बयान किया है कि इंसान जब इस दुनिया में आता है, तवज्जो करें, आंखें खोलता है तो सिर्फ वो मादे को देखता है, सिर्फ से मादे को देखता है, यानी देख रहा है अपनी आंखों से, यानी जो मादा है उसी को तो देख, वही तो दिखाई देगा। वो सुन रहा है अपनी कान से, आवाज को सुन रहा है, लम्स कर रहा है, छू रहा है, तो मादे से बहुत ही मानूस हो गया। वो हर चीज को समझना चाहता है मगर महसूस करके समझना चाहता है, हिस करके समझना चाहता है, अपने हवा से खमसा के जरिए से किसी चीज को महसूस करना चाहता है। इसी कमजोरी की वजह से लोग बहक गए, मगर वही लोग बहके कि जिनके यहाँ तालीमात अंबिया, तालीमात मासूम अलैहिस्सलाम नहीं, हर चीज़ को हिस करके, तो परवरदिगार उसको भी समझना चाहते हैं, पैदा करने वाले को भी समझना चाहता है इंसान, अपने अल्लाह को समझना चाहता, कैसे करें? अब वो चलो भाई एक बुत बना लिया, इसके जरिए से हम उस तक पहुँचे जो बुत परस्त, वो भी ये कहते हैं ये खुदा नहीं है, ये हम इनके जरिए खुदा तक पहुँच रहे हैं। यानी इस महसूस के जरिए से ना मरई खुदा तक पहुंचे, जिसको आंखों से नहीं देखा जा सकता,
وہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں. قرآن نے سب سے پہلے کہہ دیا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب کے اوپر ایمان لائیں. پہلے ہی دعوت دی کہ تمہیں اس خدا پر ایمان لانا ہے جو غیر مرئی خدا ہے, جو آنکھوں سے نہیں دکھائی دے سکتا. تو یہ کمزوری رہے نہیں محسوس, اس کی طرف جلدی انسان بھاگ جاتا. اور بنی اسرائیل کے واقعات آپ کے سامنے ہیں جناب موسیٰ کا, جو کتنے معجزے دیکھے بنی اسرائیل نے, دریا سے نجات, فرعون کے شر سے نجات, سب کو. اس کے باوجود وہ جناب موسیٰ سے کہتے کہ ہمارے لیے بھی یہ خدا بنا دیں جیسے اس قوم کے خدا ہے. دیکھ لیا گوشالہ بن گئے, اس کی پوجا کرنے لگے, سب کے سب گمراہ ہو گئی ہے. بڑی جلدی انسان اس طرف آ جاتا ہے. اس کی مثال علماء سے دیتے ہیں کہ شرک یعنی اوپر سے نیچے آنا, توحید یعنی نیچے سے اوپر جانا. اوپر سے نیچے آنے میں کوئی زیادہ نہیں, ایک ذرا سا دھکا دے دے تو لڑکتا ہوا خود بخود چلا آئے گا یہ. لیکن نیچے سے اوپر جانا اس میں طاقت لگتی ہے, زحمت ہوتی ہے بہت زیادہ. تو یہ شرک, ایک تو یہ علماء نے ریزن ذکر کیا کہ انسان محسوس کرنا چاہتا ہے ہر چیز کو محسوس کرنا, اور جب تک انسان اس دائرے سے نہیں نکلے گا اس وقت تو خدا کو سمجھ نہیں سکتا. ایک خبر ہم نے سنی تھی, شاید آپ نے پڑھی ہو یا سنی ہو, یہیں کا ہندوستان کا کوئی سائنسداں جو فضا میں پہنچا, نام میرے ذہن سے نکل گیا, بہرحال وہاں جو انہوں نے مشاہدہ کیا تو کیا, یہاں کو پر جب آئے تو کسی اخبار والے نے ان سے پوچھا, سوال کیا کہ آپ کو فضا میں چاند کے اوپر بھگوان کے درشن ہوئے, وہاں بھگوان ملا؟ تب انہوں نے جواب دیا میں نے بہت تلاش کیا, میں نے بہت دیکھا, مگر ہمیں وہاں بھگوان نہیں ملے. تو جب تک محسوس خدا کو, مجسم جسم والے خدا کو کسی بھی شکل میں ہو, ہم خدا سمجھتے رہیں گے, وہ کہیں نہیں ملے گا. یعنی جو ہمارے وہم کا خدا, ہمارے خیال کا خدا, ہم بنا لیں پتھر کا بنا لیں, کسی اور کی طرح بنا لیں, لیکن خدا حقیقی, خدا آل محمد, اگر اسے ہم تلاش کریں گے تو ہمیں چاند پر جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہر جگہ ہر ذرے کے ساتھ خدا نظر آئے گا, خدا کا جلوہ نظر آئے گا. ہر جگہ خدا ہے, اس کا جلوہ ہر جگہ نظر آئے گا, ہر ایک شے میں اس کا جلوہ چھپا ہوا ہے. مولا کائنات فرماتے کوئی شے ہم نہیں دیکھی مگر یہ کہ اس سے پہلے, اس کے ساتھ, اس کے بعد ہم نے خدا کو دیکھا. تو ایک یہ سبب ہے کہ لوگ جلدی مشرک ہو جاتے ہیں شرک, کیوں؟ محسوس دیکھ لے بس, یعنی اس محسوس کے ذریعے اور نہ اس خدا تک پہنچنا چاہتے ہیں جو غیر مرئی ہے. اسی دائرے سے اسلام نے انسان کو نکالا, تم غیب کے اوپر ایمان لاؤ. امام علی سے پوچھا حل رایت رب کا, کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا؟ کہا نہیں. امام علی کا جواب دیتے ہیں میں ایسے خدا کی عبادت نہیں کرتا جسے نہ دیکھا ہو مگر آنکھوں سے نہیں. مشہور ہے نا آنکھوں سے نہیں, کہاں دل کی آنکھوں سے دیکھا. یہی ہندوستان کے میں ٹی وی کے اوپر دیکھ رہا تھا, بہت دنوں کی بات ہے, مجھے یاد نہیں 4 سال 5 سال پہلے کے بعد, وہ ایک لیکچر آ رہا تھا یہیں کے بہت بڑے دھارمک ایک لیڈر نیتا جو بھی کہہ لیں, وہ ایک ہاتھی ہے, وہ ہاتھی اور وہ ایک ساتھ ہیں. وہ بڑے پیار سے کبھی ہاتھی کی سونڈ سہلا رہے ہیں, کبھی اس کا کان سہلا رہے ہیں, کبھی اس کی دم سہلا رہے ہیں, ہاتھ پھیر رہے ہیں, بڑے محبت اور بڑے پیار سے وہ. اور اس کے بعد مسکرا کر وہ ایک میسج دے رہے ہیں, ایک پیغام دے رہے ہیں کہ جتنے بھی ادیان ہیں, جتنے بھی دین ہیں, سب حق کے اوپر ہیں, کوئی بھی دین باطل نہیں ہے, جسے کہتے ہیں پلوریزم. ہر جتنے بھی ادیان سب سچے ہیں, کوئی بھی باطل دین نہیں ہے, سب سچ بول رہے ہیں. انہوں نے اس کی مثال دی, کہا دیکھیے یہ ہاتھی ہے, یہاں پر آپ اسے دیکھ رہے ہیں, چند اندھوں کو لایا جائے جن کی آنکھ نہیں ہے اور ان کو ہاتھی کے پاس چھوڑ دیا جائے اور ان سے پوچھا جائے ہاتھی کیسا ہے, چونکہ ان کی آنکھیں نہیں ہیں تو دیکھ تو نہیں پائیں گے ہاتھی کیسا ہے. تو اب یہ ہاتھی کو کیسے سمجھیں گے؟ اب ہاتھی کو سمجھنے کے لیے یہ ہاتھی کو لمس کریں گے, چھوئیں گے. ہاتھی ہے تو بہت بڑا, ہاتھ میں تو پورا ہاتھی تو کسی کے ہاتھ میں نہیں آ سکتا, کسی کے ہاتھ میں پیر آ گیا ہاتھی کا, وہ کہے گا ہاتھی ایک کھمبے جیسا ہوتا ہے. کسی کے ہاتھ میں اگر کان آ گیا, اسے پوچھا ہاتھی کیسا ہے, کہ پنکھے جیسا ہوتا ہے, سہلا کرتا ہے. کسی کے ہاتھ میں دانت آ گیا, ان کا پوچھا ہاتھی کیسا ہوتا ہے, ان کا لوہے جیسا سخت ہوتا ہے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ جس نے جتنا محسوس کیا اتنا اس نے بتا دیا, سبھی سچے ہیں کوئی جھوٹا نہیں ہے. جتنے جتنا محسوس کیا بتا دیا,
कि वही बात है कि ऊपर वाले को, ईश्वर को, खुदा को किसी ने नहीं देखा, वो दिखाई दे रहा, जितने जितना महसूस किया उतना बता रहा है, इसी वजह से हर दिन सच्चा है, ये वो मैसेज दे रहा है। तो उसी वक्त मेरे जहन में आया कि ये नजरिया वहां जहां अंधों को छोड़ दिया जाए, लेकिन यहां कोई अंधा नहीं है, हम उसके मानने वाले हैं जो ये कह रहा है कि हर चीज के साथ हमें खुदा का जलवा नजर आता है, हर शय के साथ, वो कमाल मुतलक है खुदा की ज़ात, उस तक पहुंचने के लिए इन सब पत्थर, चांद, सूरज, इन सब की जरूरत नहीं है उसको। और वो हकीकी तौहीद अगर आए कि जनाब इब्राहिम की क्या तौहीद थी और इमाम हुसैन का दुआ अरफा, वो अलग टॉपिक। बहरहाल तौहीद और शिर्क, मुशरिक इंसान क्यों हो गया, वो महसूस में गिरफ्तार है, महसूसात में गिरफ्तार, यही हमारी मुश्किल है कि हम महसूसात ही में गिरफ्तार, उसी के जरिए से, मादी चीजों के जरिए से हम मानवीय चीजों तक पहुंचना चाहते हैं, खुदा तक पहुंचना चाहते हैं, शिर्क में गिरफ्तार हो गए। तो शिर्क के जली, रोशन शिर्क, वाज़े शिर्क, अल्लाह की जात में किसी को शरीक करा दो, इसे हम लोग सब बचे हुए हैं। कि यहां को पर एक मुश्किल आ जाती है, और वही है जिस तरह से अल्लाह इबादत में कोई उसका कोई शरीक नहीं, इस्तेआनत में भी उसका कोई शरीक नहीं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम अल्लाह की इबादत करते हैं, उसी से मदद चाहते हैं। हमारे ऊपर जो इल्ज़ाम लगता है, या हमें जो मुशरिक कहा जाता है, जो वहाबी हजरात शियों को या बाकी कुछ सुन्नियों को मुशरिक कहते हैं, वो ये, वो कहते हैं कब्रिस्तान में जाना, वली खुदा को पुकारना, उनसे मदद का चाहना, या उनके वसीले से दुआ मांगना, ये सब के सब शिर्क में है, और ऐसा करने वाला इस्लाम से खारिज है, इब्ने तैमिया का फतवा है। अगर वो तौबा कर रहा है तो ठीक है, अगर वो तौबा नहीं कर रहा है तो वाजिबुल कत्ल है, उसे कत्ल कर दिया जाएगा। यहां पर इसको वो शिर्क अकबर में ले जाते हैं, शिर्क जली में ले जाते हैं, और इस टॉपिक के ऊपर तो आप उलमा और खुतबा से सुने ही करते हैं, वसीलों पर वो नुकात तो हमारे नौजवानों के जहनों में है, उसको तकरार करने की जरूरत नहीं है, मेंबरों से बाकायदा बयान किए जाते हैं। अल्लाह के बराबर अगर किसी को मान लिया, इस्तकलाल जिसे कहते हैं, तो यहां पर शिर्क हो जाएगा, इस्तकलाल नहीं है अल्लाह। देखिए जैसे कि तौहीद फिल अफाल, परवरदिगार की एक सिफत है, खालिक है, सभी मानते हैं, अला लहुल खल्क वल अम्र, कुरान ने कहा खल्क करना अल्लाह की जिम्मेदारी है, वही खालिक है, अल्लाह के अलावा कोई और दूसरा खालिक तो नहीं हो सकता। लेकिन जनाब ईसा क्या कह रहे हैं, इन यखलुकु लकुम, मैं तुम्हारे लिए खल करता हूँ। दूसरे लफ्ज़ में कुरान ने कहा जब हिकायत की, इस्तखलुकु, जब तुम खल करते थे ईसा, जनाब ईसा खल कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, अखलुकु यानी खालिक हैं, तो क्या अल्लाह के शरीक हो गए? नहीं, अल्लाह के मुकाबले में अगर कोई आ जाए, अल्लाह के हुक्म से, बहुत से फरिश्ते हैं जो कायनात के निज़ाम को चला रहे हैं, मौत और हयात देने वाला खुदा है, मौत और जिंदगी देने वाला खुदा है, मगर फरिश्तों की तरफ नस्बत दी गई मौत और जिंदगी की, तो ये शिर्क नहीं है, ये यानी वसीला, ये अलग मुस्तकिल टॉपिक है, वसीला शिर्क नहीं है, और इसकी हमारे पास बहुत दलील है, उसके ऊपर आप मजालिसों में सुना करते हैं। एक हल्का सा इशारा कि वली खुदा में आम लोगों में परवरदिगार ने फर्क रखा है, कहते हैं कि भाई कब्र के ऊपर जाएं, दुआ मांगना और वसीला करना सब शिर्क है, यानी सब के सब बराबर हो गए, ऐसा नहीं है, अल्लाह एक लाठी से सबको नहीं हकाता, कुछ इंसान ऐसे हैं कि जिनकी कद्र मंजिलत परवरदिगार की निगाहों में बहुत ज़्यादा बुलंद है, बहुत ज़्यादा उनका रुतबा है परवरदिगार की नज़रों में, और चाहता परवरदिगार कि उनका रुतबा जाहिर होता रहे। इसी तरह एक हदीस, दो जगह ये हदीस आई है वसाइल शिया में, एक जगह सनत में ज़ोफ़ है, दूसरी जगह सनत सही है, तो इसका मतलब हदीस बिल्कुल सही है। मा मिन मस्जिद इल्ला बुनिया, कोई मस्जिद ऐसी नहीं है मगर ये कि उसकी बुनियाद रखी जाती है वहाँ के ऊपर, जहाँ के ऊपर किसी नबी या किसी वसी किसी वली की कब्र हो, या उसके जिस्म का कोई खून का खतरा गिरा हुआ, यानी हर जगह मस्जिद नहीं बनती है, मस्जिद वहाँ बनी क्या, अल्लाह चाहता है क्या कि जिसने अल्लाह की राह में कुर्बानी दी उसका नाम जिंदा रहे, उसका एहतराम बाकी रहे जाकर, यह एक अलग मसला वगैरह, तो वसीला वगैरह उसमें मिक्स ना कर दें जाकर। असल बात यह है कि मुस्तकिल इस्तकलाल, वो बाज़ लोगों के नज़रिए हमारे क्या इफराद और तफरीद के शिकार हो जाते हैं, बाज़ लोग इस तरीके से अहले बैत अलैहिस्सलाम की फजीलत बयान करते हैं कि माशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला बिल्कुल रिटायर हो गया, उसका कोई काम ही नहीं, उसने कायनात को पैदा किया
کائنات کو خلق کیا، خلق کرنے کے بعد اہل بیت کے حوالے کر دیا، امام علی علیہ السلام کے حوالے کر دیا اور خود ریٹائر ہو گیا. یہ غلط نظریہ، ایسا نہیں. بے شک عالم تقوین میں تصرف ہے اہل بیت کا، جارت جامعہ ہمارے پاس ثابت کر رہی ہے ہر طرح کے، اس کوئی بات نہیں بالکل، لیکن جو کچھ ہے سب خدا کا دیا ہوا ہے اس کی طرف سے، نہ کہ استقلال ہے. ایسا نہیں خدا ریٹائر ہو گیا، معاذ اللہ، یہ خدا کے بندے ہیں، انہوں نے اپنی عبادت کے ذریعے یہ منزلت یہ مقام حاصل کیا. بہرحال یہ صرف وہ الزام کوئی لگا دے الگ مسئلہ ہے کہ شیعہ مشرک ہیں مشرک ہیں، لیکن اس طرح کا شرک ہمارے یہاں نہیں پایا جاتا. اللہ کو ہم ایک مانتے ہیں، صرف اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے ہیں. وحدہ لا شریک ہے، کسی جاہل کا فعل سند نہیں بن سکتا. مثال کے طور پر اگر کوئی مسلمان شراب پی رہا ہے تو کیا وہ دلیل بن سکتا ہے کہ اسلام میں شراب پینا جائز ہے؟ نہیں. سند کس کا قول بنے گا، کس کا فعل؟ اس دین کے جو ماہرین ہیں وہ جو کہتے وہ سند ہوگا، نہ کہ جاہل کا فعل، نہ کہ جاہل کا عمل. تو بہرحال ہمارا یقیدہ اللہ ایک ہے، اس کی ذات میں کوئی شریک نہیں، اس کے صفات میں کوئی شریک نہیں، اس کے افعال میں کوئی شریک نہیں، اطاعت بھی صرف اسی کی ہے، اور اس کے حکم سے جس کے بارے میں اس نے حکم دیا، اگر اس نے حکم دیا ماں باپ کی اطاعت کرو تو ماں باپ کی اطاعت کرنا ہمارے لیے واجب ہے، اگر اس نے حکم دیا اہل بیت علیہ السلام کی معصومین کی اطاعت کرو تو ان کی اطاعت کرنا ہمارے اوپر فرض ہے. اب اگر کوئی اطاعت نہ کرے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. اور وسیلہ وغیرہ یہ سب کے سب عین توحید ہے، کیونکہ حکم پروردگار سے ہے. یہ بیماری ہمارے یہاں الحمدللہ نہیں پائی جاتی. یہ بیماری سب سے زیادہ کہاں پائی جاتی ہے؟ وہابیوں کے یہاں پائی جاتی ہے سب سے زیادہ. کیوں؟ کیونکہ جب ہم آتے ہیں وہاں کے اوپر توحید ذاتی میں پروردگار، وہ دو طرح سے بحث کی جاتی ہے وہاں کے اوپر. ذات پروردگار ایک ہے، یکتا ہے، کوئی شریک نہیں. ایک ہے یکتا کیا مقصد ہے؟ مرکب نہیں ہے، ترکیب نہیں ہے، کئی چیزوں سے مل کے نہیں بنا ہے، اس کے اجزاء نہیں ہیں. اور یہ لوگ پروردگار کو جسم کی طرح سے مانتے ہیں، مجسم ہے. ابن تیمیہ کا یہ کہنا، دمشق میں بیٹھا ہوا ہے اپنے ممبر کے اوپر، کرسی کے اوپر، اور کہہ رہا ہے کہ پر خدا عرش کے اوپر ایسے ہی بیٹھا رہتا ہے جیسے میں بیٹھا ہوں کرسی، اور ایسے ہی اترتا ہے جیسے میں اتر رہا ہوں، کہہ کے اتر رہا ہے وہاں کے اوپر مجسمہ. یہ ہے شرک اصل میں. اب وہاں کے اوپر دیکھے بنی امیہ مانے ہوئے کہ لوگ شرک کو سمجھ سکیں. ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا گناہ ہے. سب سے بڑا شرک یہ، سب سے بڑا شرک یہ ہے، یہ الگ ٹاپک ہے کہ انسان طاغوت کی اطاعت کرے. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقا. طاغوت کا انکار، اگر کوئی طاغوت کے سامنے سر جھکائے ہوئے ہے اس سے بڑا کون مشرک ہے؟ موحد وہ ہے جس کا سر صرف خدا کے سامنے جھکے اور کسی کے سامنے نہیں جھکے. بہرحال یہ شرک ہمارے یہاں نہیں پایا جاتا، لوگ نسبت دے دے الگ بات ہے. اب زیادہ وقت نہیں، صرف 15 منٹ ہے اور اہم مرحلے کی طرف میں آ رہا ہوں. اکبر تسلوات ہے محمد والے محمد صاحب. وہ شرک جو قدم قدم پر پایا جاتا ہے عام لوگوں میں، بہت خطرناک، جسے شرک خفی کہتے ہیں. اس کے لیے حدیث میں آیا ہے چیٹی، چھوٹی سی چیٹی، چکنا پتھر، سنگ مرمر سمجھ لیں، بالکل چکنا پتھر، اندھیری رات، بالکل سناٹا. اب وہ چیٹی چل رہی ہے پتھر کے اوپر، آواز آئے گی؟ نہیں آواز ہے. اس سے بھی کم آواز میں شرک جو ہے انسان کے دل میں چلتا ہے. یہ بہت خطرناک. اسی وجہ سے کہتے ہیں توحید خالص بہت کم لوگوں کے پاس ہے. یہ شرک خفی کہاں کہاں پایا جاتا ہے؟ میں صرف ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، صلوات پر محمد والے محمد پر. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، قول الرجل، کسی انسان کا یہ کہنا، کوئی اگر یہ کہے لولا فلان لہلکتو. اب ہم لوگ اکثر کہہ دیتے ہیں پریشان ہوئے، مصیبت میں گرفتار ہوئے، پریشانی میں گرفتار ہوئے، کیا ارے بھائی اگر فلاں نہ ہوتا تو ہمارا تو کام پورا ہو گیا ہوتا، ہم تو ہلاک ہو گئے ہوتے، ارے اس نے تو میرے بچے کی زندگی بچا لی، اگر اس کی مدد نہ ہوتی تو ہماری عزت مٹی میں مل گئی ہوتی، میں مر گیا ہوتا.
امام فرماتے ہیں قول الرجل لولا فلان لحلقتو ولولا فلان لما اصیب ولما اصبتو کذا وکذا لولا فلان لعزا عیالی، اگر فلان نہ ہوتے تو یہ مصیبت ہم پر نہ ایسا ہم اس مصیبت یہ مصیبت ہمیں تباہ و برباد کر دیتی، اگر فلاں نہ ہوتے تو ہماری فیملی ختم ہو جاتی وغیرہ وغیرہ. الا ترى انه قد جعل لله شريكا في الملك، کیا تم نے نہیں دیکھا اس نے شریک قرار دے دیا اللہ، یہ کہنا کہ فلاں نہ ہوتا ہے تو میں ختم ہو جاتا. اب یہاں پر یہ بھی دیکھیے، ڈاکٹر کیا گئے علاج کر لیا، ڈاکٹر نے دوا دے دی، ارے بھائی ڈاکٹر صاحب انہوں نے تو زندگی میرے باپ کی بچا لی، یہ شرک ہے، ڈاکٹر نہیں بچا سکتا زندگی. اب یہاں کے اوپر بحث آتی ہے توحید فی التاثیر، وہاں کے اوپر بھی ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے کہ اثر میں بھی پروردگار کا کوئی شریک نہیں ہے، تمام ہر طرح کا اثر. پانی پیاس نہیں بجھاتا ہے، آگ جلاتی نہیں ہے، پیاس بجھانے والا خدا ہے، آگ کو حرارت دینے والا خدا ہے. اگر ایسے ہی ہے تو بھی جناب ابراہیم کی آگ گلزار کیسے بن گئی، یزید پانی پیتا پیتا مر گیا، پیاسا چلا گیا دنیا سے. اصل تاثیر صرف اور صرف خدا کی، یہ ہمارا عقیدہ، مؤثر حقیقی صرف خدا ہے، اس کے علاوہ کسی کا کوئی اثر نہیں، نہ کسی ڈاکٹر کا، نہ کسی بڑے آدمی کا، نہ کسی حکیم. اگر ہم یہ کہہ دیں فلاں ڈاکٹر نہ ہوتا تو ہمارا باپ مر جاتا، ہمارا بیٹا مر جاتا، اس نے بچ، فلاں اگر ہماری مدد نہ کرتے تو ہم ہلاک و برباد ہو جاتے، یہ سب کے سب شرک ہے، صرف اللہ تبارک تعالیٰ. ہاں یہ اور بات ہے، اب اللہ ہو، اللہ نے طے کر رکھا ہے کہ ہم جو بھی کام کریں گے سبب کے ذریعے کریں گے، اسباب کے ذریعے کریں گے. مگر یہ بھی انسان اس نقطے کی طرف انسان کو متنبہ کیا کہ تم سبب کے اوپر تکیہ نہ کرنا، سبب کے اوپر تکیہ نہ کرنا. کئی جگہ متنبہ کیا ہے، کل میں نے والا پڑھا تھا، میں پھر دوہراؤں تھوڑا سا، وہ عارف جب بغداد گئے اپنے استاد کو ڈھونڈنے کے لیے اور جنگل میں اور ان کو پیاس لگی تو بھائی ڈول بھی تھا ان کے پاس اور رسی بھی تھی، دیکھا کنواں ہے، کنویں کی طرف بڑھے پانی لینے کے لیے، دیکھا وہاں ہرن جو پانی پی رہا ہے، بڑا حسین منظر تھا، بھائی کنویں کا پانی اوپر آ گیا تبھی تو پی رہا ہے. اور جب قریب پہنچے تو ہرن بھاگ گیا، پانی نیچے چلا گیا. کیا انہوں نے شکوہ کیا تھا، خدایا کیا اس جانور سے بدتر ہو تیری بارگاہ میں، اس جانور کے لیے پانی اوپر آ گیا، تیرا بندہ شف المخلوقات عابد اور اس کے لیے پانی نیچے. تو کہہ رہے جیسے ذہن میں خیال آئے کان میں آواز آئی کہ تم میں ان میں یہ فرق ہے، ہرن آیا تھا کنویں کے پاس پانی پینے کے لیے، نہ بالٹی لے کر آیا تھا نہ رسی لے کر آیا تھا، تم بالٹی اور رسی لے کر آیا، ہرن صرف ہمارے اوپر بھروسہ کر کے آیا. یہ تو اسباب پروردگار نے طے کر رکھا، سبب ہے، لیکن ہم سبب کے اوپر تکیہ نہ کریں. مسبب الاسباب وہ ہے، صبر جو سبب ہے اس میں اثر کا پیدا کرنے والا خدا، اس کے علاوہ نہیں. یہی وجہ ایک دوا کسی کو فائدہ پہنچا دیتی ہے، وہی دوا کسی کو فائدہ نہیں پہنچاتی. ایک ڈاکٹر کے پاس 10 مریض جاتے ہیں، 4 کو شفا ملتی 6 کو نہیں. اگر ڈاکٹر ہی شفا دینے والا تو 10 کو شفا دے، لیکن نہیں ملتا کہ 10 کو شفا دے، مل رہی کچھ کو مل رہی، اس کا مطلب ہے شفا دینے والا کوئی اور ہے. اب اس طریقے کا شرک بہت زیادہ پایا جاتا ہے ہمارے یہاں. گھر سے نکلے، بلی نے راستہ کاٹ دیا، واپس آ گئے، منحوسیت آ گئی، یہ کیا ہے، یہ شرک ہے. یعنی اس کا مقصد یہ ہے، ہماری حدیث میں آیا پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر فرماتے ہیں اگر جنات اور انسان سب کے سب جمع ہو جائیں، پوری کائنات جمع ہو جائے اور مکھی کے برابر تمہیں فائدہ پہنچانا چاہے اور اللہ تمہیں فائدہ نہیں پہنچانا چاہ رہا ہے تو تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتے، اگر تمام انسان جمع ہو جائے اور مکھی کے برابر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے اور اللہ تمہیں فائدہ پہنچانا چاہے تو کوئی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. اللہ زار بھی ہے، نقصان پہنچانے والا بھی اور فائدہ دینے والا بھی، اس کے علاوہ نہ کوئی نفع پہنچا سکتا ہے نہ کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے. بلی راستہ کاٹ گئی، وہ منحوسیت ہو گئی، راستے نکلے، بیچارہ کوئی مل گیا جس کی ایک آنکھ میں کچھ کمی ہے، لا حول ولا قوت، ارے دیکھو کانا مل گیا، اندھا مل گیا، یہ منحوس ہو گیا. یہ منحوسیت کہاں ہے، اس پر دیکھیں. ہم اشیاء میں شے میں منحوسیت تیار کریں، سب کا سب شرک خفی ہے. منحوسیت کیا ہے، جب نبی کو قوم کہتی تھی سورہ یاسین اٹھا کے دیکھیں، کیا کہتے ہیں نبی کو، انہیں تطیر نبی کو، تم منحوس ہو ہمارے لیے، جب سے تم آئے ہمارے درمیان دیکھو کتنی مصیبتیں ہمارے اوپر آ رہی ہیں. قوم نبی سے کہہ رہی تم منحوس ہو، اس کا جواب کیا کیا نبی، طائرکم معکم، تمہاری منحوسیت تمہارے ساتھ ہے، تمہارے گلے میں لٹکی ہوئی ہے. کیا مقصد، یعنی تمہاری منحوسیت خود تمہارے اعمال ہیں، تمہاری برکت خود تمہارے اعمال ہیں، وہ تم ساتھ لے کے گھوم رہے ہو.
तुम्हारे अमल है जिसकी वजह से मनहूसियत तुम्हारे शामिल हाल हो गई, तुम्हारा अमल है जिसकी वजह से बरकत तुम्हारे शाम, चीजों में नहीं है, चीजों में तलाश करो, शेयर करो। इसी तरीके एक रवायत मैंने पढ़ी, अंगूठी हम लोग पहनते हैं, देखिए जब से पढ़ी उस वक्त मैंने छोड़ दिया, ना पहले मैं भी अमल करता था, कुनूत में जो है हाथ उठाए और फौरन जो है इस तरह अंगूठी नगीना कर लिया कि हमारे चेहरे के सामने हो। रवायत में इसे भी मना किया गया, शिर्क खफी से ताबीर किया गया। क्या मकसद? हकीक का पहनना सवाब है, फिरोजे का पहनना सवाब है। बाज रवायत में आया कि कितने गुना नमाज के सवाब में इजाफा हो जाता है, अगर बगैर हकीक के पढ़े तो सवाब कम है, अगर हकीक की अंगूठी के साथ पढ़े तो सवाब बहुत ज्यादा है, कितना ज्यादा बढ़ जाता है, और मुश्किल से बचाता है। दुर्रे नजम मतलब पाकीज़े नफ्स देता है, हदीद सीनी मतलब ये देता है, वो शरफ शम मतलब रिस्क में बरकत, ये तमाम चीज़ें। लेकिन अगर हम ये समझ लें पत्थर की वजह से हमारी किस्मत बदल रही है तो ये शिर्क है, ये सब पत्थर, ये पत्थर ये हकीक थोड़ी सवाब दे रहा है, ये फिरोजा थोड़ी हमें कुछ दे रहा है, देने वाला वो है। हाँ उसने एक जरिया बना रखा है, वसीला बना रखा है, तो हम उसे देखें ना कि जरिया वसीलों को सरस न जाए। हाँ क्यों मुस्त पहन रहे, इस वजह से पहन रहे कि मुस्तहब है, इस वजह से पहन रहे कि खुदा का हुक्म है, इस वजह से पहन रहे, असरात उसके दिए हुए हैं, जब चाहेगा असर जाहिर हो जाएगा जब चाहेगा वो ना। ऐसी बात है जो बड़े आदमी हैं वो तो हकीक के घर में नमाज पढ़ रहे हैं तो क्या उनकी नमाज कबूल हो जाएगी? चाहे किसी के पास इतना पैसा है कि हकीक के घर बना सकते हैं, ऐसा नहीं है इस तरीके से। तो बहरहाल ये शिर्क खफी बहुत ही ज्यादा पाया जा रहा है, जगह जगह पाया जाता है, इस शिर्क खफी का इलाज बहुत ज्यादा जरूरी है। असरात क्या हैं इंशाअल्लाह, अगर कल भी है ना हमारा, कल 20 या 22 असरात शिर्क के हैं कुरान की रोशनी में, जहां तक वक्त होगा मैं अर्ज करूंगा कि इसके कितने बुरे और मनफी असरात थे जो हमारी जिंदगी में पड़ते हैं। मैंने पिछले कल भी गुफ्तगू अर्ज की, आज भी अर्ज किया, फिर बार अर्ज कर रहा हूं, जब तक हम हकीकत शिर्क को नहीं समझेंगे उस वक्त तक तौहीद तक नहीं पहुंच सकते। कुरान की आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ साहिबान ईमान, आमेनू ईमान लाओ, ये क्या है, ऐ मोमिनो ईमान लाओ, भाई जो पहले से ईमान लिया है उससे क्यों कुरान कह रहा है कि ईमान लाओ? यही शिर्क खफी का मतलब, मोमिनों से कहा जा रहा है कि तुम अपने आप को खालिस करते रहो, खालिस करते रहो, खालिस, इस शिर्क खफी से नजात हासिल करते रहो, नजात हासिल करते रहो, जो हर जगह पाई जाती है, अकीदे में पाया जाता है, अमल में पाया जाता है। मुअस्सिर सिर्फ और सिर्फ खुदा की जात को समझो, इसके अलावा कुछ नहीं। दुआओं का असर है बेशक, दुआ खुदा ने कहा हमें पुकारो हम तुम्हारी दुआ कबूल करेंगे, ये असर देने वाला परवरदिगार की जात है। बहरहाल तो ये शिर्क, शिर्क के खफी बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही ज्यादा, इसके कई नाम हैं, एक दो नाम नहीं है शिर्क के खफी के। शिर्क के नाम से लोग बहुत ज्यादा बेचैन हो जाते हैं, अरे देखिए मुशरिक बना दिया मौलाना ने शिर्क के खफी को, अरे देखिए जितने सबको मुशरिक बना के चले, नहीं मुशरिक नहीं। इसका एक दूसरा नाम है रियाकारी, एक और नाम है निफाक, ये सब शिर्क, शिर्क खफी है। रियाकारी ये क्या शिर्क है, अरे इंसान अल्लाह के लिए अमल नहीं कर रहा है बल्कि किसी और मकसद के लिए शरीक करार दे रहा है। अब इसमें मरातिब हैं शिर्क खफी के, बहुत से मरातिब हैं रिया के, बहुत से मरातिब। एक मरता इंसान ऐसा होता है 100% रियाकार है, यानी लोगों के सामने जब आ जाता है तो नमाज पढ़ने लगता है अव्वले वक्त मस्जिद में, यही शख्स अपने घर में होता है तो नमाज नहीं पढ़ता, ये 100% रियाकार मुशरिक है, शिर्क कर रहा है, यानी अल्लाह के लिए इसने इबादत की नहीं, ये शिर्क फिल इबादा, ये लोगों के लिए कर रहा है। रवायत में आया ऐसा शख्स जिसने अल्लाह के अलावा किसी और के लिए इबादत की हो, शरीक किया हो, उसके हुक्म होगा रोजे महशर जाओ अपने शरीक के पास उसी से अजर सवाब ले लो, मैं तुम्हें अजर सवाब देने वाला नहीं हूं। ये या कोई अब्बास, बहुत से ऐसे लोग हैं कि मस्जिद में आते हैं नमाज पढ़ते हैं, उठा बैठा जैसे मुर्गा नहीं, यहां चोच मारी वहां मारी वहां मारी, अल्लाहु अकबर समी अल्लाह सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह, फरिश्ते भी नहीं समझेंगे कौन सी नमाज पढ़ के चले गए। यही शख्स जब देखा दो आदमी देख रहे हैं बड़ा संभल जाता है, बड़ी कदर से नमाज पढ़ने लगता है, और ये लतीफा है पता नहीं हकीकत है, मैंने सुना है आपने भी शायद सुना हो, ये अक्सर मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था इसे अल्लाह अकबर जल्दी जल्दी, उसे महसूस हो गया कि कोई आ रहा है,
तो बड़े आराम से नमाज पढ़ने लगा, बहुत कदर से अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और रहमान रहीम, बिल्कुल कदर के साथ आराम से। खैर जब नमाज की ख़त्म हो गई तो आने वाले ने उसकी तारीफ़ की, मदह की, माशाल्लाह बड़े खुलूस से आप नमाज़ पढ़ रहे थे, परवरदिगार कबूल करे। तो ये नमाजी मुस्कुरा कर कहता, आपको नहीं पता मैं रोज़े से भी हूँ, नमाज साथ में रोज़े से भी हूँ। क्या यानी सिर्फ मदह, सिर्फ सना कि लोग हमें मोमिन कहें, लोग हमें मुत्तकी कहें, लोग हमें अच्छा कहें। जब तक हम लोगों के पीछे दौड़ते रहेंगे हमें कुछ नहीं मिलेगा। देखो उसे पसंद है या उसे पसंद नहीं, यहाँ को पर हम आए किस मकसद से आएँ। अगर हमारा आने का मकसद ये है कि हम यहाँ तकरीर करके दर्स दे के चले जाएँ, लोग अरे भाई बड़ी ज़बरदस्त तकरीर सुनने के लिए मद अल्फाज, तो ये शिर्क है, ये रियाकारी है, ये मक्कारी है। आपके आने का मकसद ये है जो भाई लोग अरे बहुत ही ज़्यादा माशाल्लाह से बेदार हैं ये लोग, बहुत ज़्यादा इल्म के तलबगार हैं ये लोग, लोग हमारी मदा करें, लोग हमारी सना करें, लोग हमारी तारीफ, ये सब के शिर्क है, ये सब के रियाकारी है। अगर आने का मकसद ये है कि पैगंबर ने हुक्म दिया कि इल्म हासिल करो माँ की आगोश से लेकर कब्र की मंजिल तक, यही ऐन इबादत है, इससे बढ़कर कोई इबादत नहीं है। माह मुबारक रमज़ान में इससे बढ़कर कोई इबादत नहीं है। एक मिनट रह गया है, मैं अपनी गुफ्तगू को पूरा समेटा। हम तौहीद को नहीं समझ सकते जब तक शिर्क को न समझें। शिर्क दो किस्म है, शिरक नज़री यानी अकीदे में शिरक, अकीदे में शरीक अल्लाह को करार दें, उसकी ज़ात में, उसकी सिफात में, उसके अफ़ाल में, उसकी इबादत में, उसकी इताअत में। ज़ात में वो एक है, सिफात में वो एक है, अफ़ाल में वो एक है, इबादत में वो एक है, इताअत में वो एक है, हर जगह वो एक है। और शिरक अमली, अमल में शिरक हो, इसकी दो किस्म है, शिरक जली, शिरक खफी। शिरक जली यानी गैरुल्लाह के बाद जैसे अल्लाह को सजदा करते हैं दूसरों को भी सजदा करने लगे, अल्लाह को मानते हैं दूसरों के मानने लगे, और ये बहुत ज़्यादा आजकल हो रहा है। ये कुफार, देख कुफार क्या कहते थे पैगंबर से, कुफार कहते थे हम आपके खुदा को मानने वाले हैं, आप हमारे खुदा को मान लें। जिस बात का मुतालबा कल कुफार पैगंबर से कर रहे थे कि हम आपके खुदा को मान रहे, आप भी हमारे खुदा को मान लें, पैगंबर ने क्या कहा, लकुम दीन अकुम वलिया दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारा दीन। तुम जिस खुदा की इबादत करते हो उसकी हम नहीं कर सकते, हम जिस खुदा की इबादत करते हैं तुम उस खुदा की इबादत नहीं कर सकते। आज वही जमाना फिर पलट आया है, कहते हैं अरे भाई ये तो हमारे खुदा को मानते हैं, अगर हमने इनको खुदा को मान लिया तो क्या हर्ज है। कहीं घंटी हिलाया जा रहा है, कहीं घंटा हिलाया जा रहा है, कहीं इस बुत की पूजा की जा रही है, कहीं वहाँ आरती उतारी जा रही है, इसे क्या ये मिसाज, सिर्फ दुनिया बनाने के लिए। परवरदगार इस तरह के शिर्क से हमें महफूज रखे। कब्र में सिर्फ तौहीद का नूर काम आएगा, बाकी तमाम चीज़ें, हर तरह की लाल बत्ती बुझ जाएगी, हर तरह की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। इंसान का अमल और अकीदा ये हमेशा के लिए कायम और दायम रहेगा इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी रही। जैसा मैंने अर्ज़ किया 20 या 22 असरात हैं शिर्क के कुरान मजीद की रोशनी में, हर असर के साथ एक कुरान की आयत भी है। जहाँ तक दामन वक्त में गुंजाइश है तो मैं ये अर्ज करूंगा, वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। देखो सवाल मोहम्मद वाले मोहम्मद, जो स्टूडेंट सवालात करना चाहते हैं वो सवालात कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मेरा सवाल ये है कि नुसैरी जो मौला अली को खुदा मानते हैं, खुदा के बराबर समझते हैं, तो क्या वो भी शिर्क करते हैं? चलिए बहुत अच्छा आपने सवाल किया। यहाँ को पर जो भी एक हमारे यहाँ शोराए इकराम परवरदिगार हम सबको हिदायत दे, वो अशार में कभी कभी नुसैरियों को बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर देते हैं। खुदा एक है, वहदहु ला शरीक है, कोई भी किसी भी इमाम को खुदा माने या खुदा का दर्जा दे या खुदा का शरीक करार दे वो मुशरिक है, चाहे इमाम अली अलैहिस्सलाम को या इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को, ये सब मुशरिक हैं अगर वो इमाम अली को खुदा मान रहे हैं, बल्कि नुसैरी मानते ही हैं मुशरिक हैं। हाँ एक बात जहन में आई, आगे जवादी आमली आयतुल्लाह आगे जवादी आमली, उन्होंने दर्स में एक मरतबा कहा था अपने जो तफसीर का दर्स होता है कि नुसैरियों ने इमाम अली को खुदा माना, यहाँ पर उनसे गलती नहीं हुई, इमाम अली को खुदा जो माना यहाँ पर गलती उनसे कहीं और हुई और सज़ा उनको यहाँ भुगतनी पड़ी, गलती उनसे असल में मारफत खुदा में हुई थी, क्योंकि सही तरीके से खुदा को नहीं पहचान पाए, इस वजह से यहाँ को पर आकर धोखा खा गए। बहरहाल वो खुदा अगर कोई मान रहा है किसी भी इमाम किसी मासूम को, इस्लाम से खारिज है।
क्या मतलब है? ऐन ज़ात से क्या मतलब? इल्म, जैसे कि दो चीज़ें होती हैं, मतलब हम बोल रहे हैं, मुतकल्लिम हैं, तो क्या बोलने वाला ज़ात अलग है और हम अलग हैं या एक हैं? ये परवरदिगार आलिम है, उसकी ज़ात में इल्म यानी आलिम होना परवरदिगार, उस ज़ात परवरदिगार दोनों एक हैं, अलग अलग नहीं हैं, वो बहु एक हैं, अलग नहीं है, सिर्फ उनवान का फ़र्क है। मतलब इंसान बोल रहा है तो कह रहे मुतकल्लिम है, बैठा है कहेंगे जालिस है, गाड़ी चला रहा है कह रहे ड्राइवर है, मगर ज़ात तो एक है। परवरदिगार की ज़ात सिफत के अतबार से एक, अलग अलग नहीं। बाज़ लोग नज़रिया कि जितनी भी सिफात हैं वही आठ खुदमा को ले आएँ सिफात के अतबार से। वो देखिए दो तरह से इस जवाब को समझने की कोशिश करें। कुरान मजीद माह मुबारक रमज़ान में नाजिल हुआ है, शब क़द्र इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र रवायत में आया है कि माह मुबारक रमज़ान में जो कुरान मजीद की एक आयत की तिलावत करे वो ऐसे ही जैसे कि गैर रमज़ान में पूरे कुरान की तिलावत का सवाब किया, बराबर एक आयत का सवाब पूरे कुरान के बराबर, तो उस फजीलत बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फजीलत, इसकी बरकत बहुत ज़्यादा हैं, असरात बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन शरई एतबार से ऐसा कुछ नहीं है कि अगर रमज़ान में कुरान शुरू कर दिया तो वाजिब हो गया उसके ऊपर शरण कि रमज़ानी में ख़त्म करें, तो ऐसा कुछ नहीं। हाँ, अगर किसी ने अपने ऊपर वाजिब कर लिया हो नज़र के ज़रिए से किसी और के ज़रिए तो अलग मसला है, वरना ऐसा शरई कुछ नहीं कि इसका कोई कफ़ारा हो। लेकिन बहुत ही असरात हैं, बहुत ही बरकत हैं कुरान मजीद माह मुबारक में। एक कुरान ज़रूर ख़त्म करें, दो अगर कर लें तो बहुत अच्छा, तीन कर लें तो क्या कहने। रूह की तशनगी और मादे की जस्तजू क्या वजाहत? देखिए रूह और जिस्म इन दोनों के दरमियान रिश्ता क्या है, कौन सा रब्त है रूह और जिस्म के दरमियान? तीन चार नज़रिए बयान किए गए हैं सवाल के अतबार से। एक जो मशहूर नज़रिया है कि रूह का ताल्लुक जिस्म से वो है जो सवार का सवारी से होता है, जो ताल्लुक सवार का यानी ड्राइवर का उसकी गाड़ी से, ड्राइवर हमारा रूह है, जिस्म हमारी गाड़ी है। तो जब तक ड्राइवर चला रहा गाड़ी चल रही है, और जब ड्राइवर उतर गया गाड़ी रुक गई, रूह इधर निकल गई जिस्म से ये गाड़ी रुक गई। अब यहाँ के ऊपर देखें रूह की तशनगी, ड्राइवर जब गाड़ी चलाता है तो गाड़ी ऐसी थोड़ी चलती है, गाड़ी को भी तो भूख लगती है, गाड़ी को तो प्यास लगती है, गाड़ी में तो तेल होना चाहिए, और ड्राइवर को भी भूख और प्यास लगती है, बगैर तेल के गाड़ी नहीं चल सकती है, और बगैर खाने पिए के पानी के ड्राइवर नहीं चला सकता गाड़ी, उसको भी चाहिए। लेकिन जो ग़िज़ा गाड़ी की है अगर वो ग़िज़ा ड्राइवर को मिल जाए और जो ग़िज़ा ड्राइवर की है वो गाड़ी को आप देते हैं तो क्या होगा? ख़त्म हो जाएगा मामला, पेट्रोल अगर पी ले तो ड्राइवर मर जाएगा, यही मुश्किल है। रूह हमारी ड्राइवर है, जिस्म हमारा गाड़ी, रूह को रूह की ग़िज़ा दें, जिस्म को जिस्म की ग़िज़ा दें, उस तरीके से तब जाके रूह की तशनगी बुझेगी, रूह की प्यास बुझेगी। आम तलाश करें रूह की ग़िज़ा क्या है, जिस्म की ग़िज़ा के लिए तो हम जाते हैं पानी है खाना है ये सब के सब जिस्म की ग़िज़ा, रूह की क्या ग़िज़ा है, रूह के क्या पानी है, रूह को प्यास लगती है, रूह भी इल्म रूह की ग़िज़ा है, इबादत रूह के लिए पानी है ये सब, और ख़ुद ये जिस्म ग़िज़ा इसी के ज़रिए रूह को भी ग़िज़ा। अगर यही ग़िज़ा जो हम खा रहे हैं हलाल है हराम है, हमारी रूह तवाना होगी ताकतवर होगी, खुदा न करे गा यही हराम है तो हमारी रूह जो है ज़ईफ़ होगी जाकर। तो हमें पच समझने की ज़रूरत है कि रूह की ग़िज़ा क्या है, जिस्म की ग़िज़ा क्या है, जो जिस और उसी एतबार से इंतखाब भी करना चाहिए। इबादतें रूह की प्यास को बुझाती हैं, अल्लाह की इताअत रूह की प्यास को बुझाती है, रूह की को तवानाई पैदा करते हैं। लिल जिस्म से ततो अहवाल मौलाए कहना था कौर इन्ना लिल जिस्म से तत अहवाल, जिस्म की छः हालत कज़ा लेकर रूह, इसी तरह से रूह इसकी भी छः हालत है, जिस्म या सो रहा है या जाग रहा है या बीमार है या सेहतमंद है या मुर्दा है या जिंदा, इसी तरह मौला कहते हैं रूह भी है। हयात हुआ इल्म हुआ, रूह की ज़िंदगी जो है इल्म है, मौत हुआ जेल हुआ, जहालत रूह की मौत है, ये मौला ने तफसील से बयान किया है। वालेकुम सलाम। मोमिन की पहचान हदीस में भी आया है, अलामतुल मोमिन एक जगह आया खमसा, उसमें नमाज
जो पढ़े 51 जो पूरी नमाजें हैं, नमाज शब वगैरह वो पढ़ता हो, वाजिब नमाजों के साथ साथ तख़त्तुम बिल यमीन, दाहिने हाथ में वो अंगूठी पहनता हो, एक ये, और ज़ियारत अरबईन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत अरबईन अगर जा सकता है तो वहाँ जा कर करे ज़ियारत करबला में, नहीं तो जहाँ को पर वहीं से ज़ियारत अरबईन वगैरह पढ़ ले जाके। ये हदीसों में मोमिन की अलामत बयान की गई है इस तरीके से। हमारे वक्त के इमाम जो हैं उनकी माँ को हत्या करके उनके वसीले से दुआ मांगनी चाहिए, तो मतलब सही तरीका क्या है? देखिए, ज़ियारत आशूरा कभी भी किसी वक्त भी पढ़ा जा सकता है, कोई इसका मखसूस टाइम नहीं है। ऐसे आमतौर से अगर उस तरह से देखा जाए तो आशूर के दिन वो पढ़े वो तो आए, लेकिन आम दिनों में किसी दिन किसी वक्त पढ़ सकते हैं। लेकिन सहर का वक्त सबसे ज़्यादा फजीलत का वक्त समझा जाता है, इस एतबार से कि दुआएं बहुत ज़्यादा मुस्तजाब होती हैं, दुआएं बहुत ज़्यादा कबूल होती हैं सहर के वक्त, आधी रात के बाद किसी भी टाइम पढ़ने ज़ियारत आशूरा, पूरे शरायत के साथ पढ़ें ज़ियारत आशूरा, यानी 100 मरतबा लान के साथ और 100 मरतबा सलवात के साथ, इमाम ज़माना अज्जलल्लाह ताला ज़हूरो आपकी वालदे माजिदा को अदिया करें, या इसके और भी तरीक़े अलग अलग। देखिए, ये कोई एक तरीक़ा नहीं, जो उल्मा उर्फा जिन्होंने तजुर्बा किया है, अपना तरीक़ा इस्तेमाल किया है, किसी नतीजे पर पहुँचे, उन्होंने अपना अलग अलग तजुर्बा, लोगों ने अलग अलग तरीक़ा जो है वो तहरीर किया अपने अपने एतबार से। लेकिन उस तरह से कोई ख़ास तरीक़ा नहीं, किसी वक्त भी किसी जगह के ऊपर भी आप किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं, इंशाअल्लाह इसके असरात रहेंगे, जाहिर होंगे इंशाअल्लाह। सवाल है कि लोग कहते हैं कि बालों पर पर्दा वाजिब है, चेहरे पर पर्दा वाजिब नहीं है, जबकि चेहरे पर नामहरम की निगाह पड़ती है, अगर ऐसा है तो जनाबे सकीना ने अपना चेहरा बालों से क्यों छुपाया? चलिए, माशाल्लाह से बहुत अच्छा सवाल है मौजूदा एतबार से। यहाँ पर असल मसला शरय यह है, देखिए जो भी हुक्म शरिया साबित होता है कुरान और हदीस की रोशनी में साबित होता है, उसमें शरिया। यहाँ पर एक मसला ये है कि औरत जितने हिस्से को नमाज में खोल सकती है, यानी इतना चेहरा, इतने हाथ और पैर का ज़ाहरी हिस्सा, इतना वो नामहरम के सामने खोल सकती है। ये मशहूर मराजे कहते हैं, बाज़ मराजे उनका फतवा ये है कि नहीं, पूरा जिस्म औरत का छुपाना जो है वो नामहरम से ज़रूरी, यानी चेहरे का पर्दा भी बाज़ के नज़दीक जो है वो ज़रूरी है। तो ये मसला जो है वो मुख्तलफुन फी है, कुछ के नज़दीक जैसे इमाम खुमैनी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह या जो इनके नज़रियों को मानते हैं कि चेहरा जो है वो खोल सकते हैं, यानी जितना हिस्सा नमाज में औरत खोल सकती है उतना नामहरम के सामने खोल सकती हैं, और बाज़ कहते हैं चेहरे का पर्दा भी ज़रूरी और लाजिम है वहाँ के ऊपर इस तरीके से। अब जो जिसकी मुश्ताहिद की तकलीद कर रहा है उसी के ऊपर वो अमल करे इंशाल्लाह, अब उसका वजीफ़ा जो है वो पूरा हो जाएगा। अच्छा रहा यह कि देखिए, जैसे कि पैगंबर की बीवियों को ख़िताब किया गया कि तुम अपने घरों में बैठी रोज तरह ना निकलो जिस तरीके से जाहिलियत के ज़माने में निकलती थी, तुम में से अगर किसी ने एक नेकी की उसे ज़्यादा अजर मिलेगा, अगर एक गुनाह किया तो उसे ज़्यादा सज़ा मिलेगी। क्यों? आम औरत अगर एक गलती करे तो उसको नहीं सज़ा, लेकिन अगर पैगंबर की बीवी एक गलती करे उसकी डबल सज़ा। क्यों? इस वजह से नस्बत पाई जा रही है। अहले बैत अलैहिस्सलाम उनकी फजीलत बहुत ज़्यादा, जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा, अहले बैत को कोई फ़र्द हो, जाहिर सी बात ये 100% जो है वो शरीयत के अहकाम के ऊपर अमल करती हैं। ये चेहरा खोलने की छूट दे दी है उलमा ने, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि छूट दे दी हालात के अतबार से। हाँ भाई, खोल सकती, ना कि खोलना वाजिब है, ना कि खोलना ज़रूरी है ना महरम के सामने, नहीं, इजाज़त दी है हालात के अतबार से कि ना महरम के सामने चेहरे से आ सकती है, इस तरीके से लें, कोई ना है तो बेहतर है जाकर। और आज जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा, ज़ाहिर सी बात अहले बैत के खानवादा है, ये तो यानी मुस्तहब, मुबाह, वाजिबात सब के ऊपर अमल इस तरीके से होता है। ये मुसीबत के भी औकाफ़ वक्त में हो तब भी हुक्म शरीयत पर ये हमेशा अमल करते हैं। सवाल और है कि जैसे कि लोग शबीह ताबूत वगैरह से लग कर सर झुकाते हैं तो क्या ये करना सही है? देखिए, एहतराम अलग चीज़ है, सजदा करना एक अलग चीज़ है। वहाँ पर एहतराम में ताबूत का बोसा ले लेना, अलम का बोसा ले लेना, ये चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हवाले से एक हदीस है,
कि जब आप कोई चीज़ सदका देते थे, खैरात देते थे, रोटी वगैरह साहिल के हाथ में पहुंचती थी तो दोबारा उसे वापस ले लेते थे, फिर उसे चूमते थे, बोसा लेते थे, फिर साहिल के हवाले करते थे। किसी ने पूछा आप ऐसा क्यों करते हैं, तो कुरान की आयत पढ़ते थे कि अल्लाह या खुद सदकाती, अल्लाह परवरदिगार सदकात को लेता है। हदीस में आया जब इंसान कोई चीज़ सदका दे देता है, हमारे यहाँ जब कोई चीज़ सदका दे दी जाती है तो इतनी अछूत हो जाती है कि उसे छूते हुए भी घबराते हैं घर वाले, वो कोने में डिब्बा रखा हुआ सदक़े का उस तरीके से। लेकिन वो सदका क्या, हदीस में आया इंसान जब कोई चीज़ सदका दे देता है तो सदका फ़कीर के हाथों में पहुँचने से पहले अल्लाह के हाथ में पहुँचता। कुरान ने कहा या खुदो सदकात, अल्लाह सदका को लेता है। तो इमाम फरमाते हैं सदका पहले अल्लाह के हाथ में पहुंचा, जब अल्लाह के हाथ में पहुंचा तो उसकी मिल्कियत हो गई। इसी वजह से इंसान जब कोई सदका निकाल देता है तो उसकी मिल्कियत से निकल जाता है, वापस नहीं ले सकता। बाद लोग सदका निकाल के डिब्बे में रख लेते हैं और ज़रूरत पड़ती खर्चा कर देते हैं, बाद में फिर मिला देंगे, ये गलत है, जायज़ नहीं है। इधर सदका निकाला मिल्कियत से खारिज हो गया, अच्छा मिल्कियत से खारिज हो गया अल्लाह की मिल्कियत में पहुँच गया, चौथे इमाम उसका बोसा ले रहे हैं। किस बात का, रोटी का बोसा ले रहे हैं, वो जो सदके में चीज़ दी गई उसका बोसा ले रहे हैं, नहीं उस नस्बत का बोसा ले रहे हैं। तो नस्बत का एहतराम है हमारे यहाँ, कोई खुदा समझ के वो अगर ताबूत का बोसा ले रहा है तो मुशरिक है, अल्लाह समझ के अगर बोसा ले रहा है तो मुशरिक है। लेकिन अगर ये ताबूत बेशक लकड़ी का है मगर ये मंसूब है इमाम अली अलैहिस्सलाम की तरफ, या ये अलम मुबारक मंसूब है कमर बनी हाशिम हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम, हम उस नस्बत का एहतराम कर रहे हैं कि अगर हम होते उनके ज़माने में तो क्या इमाम अली का हाथ नहीं चूमते, अगर उनके ज़माने में होते क्या हज़रत अब्बास का बोसा नहीं लेते हाथों का, एहतराम नहीं करते क्या, लोग नहीं चूमते थे कि एहतराम नहीं करते थे जाकर वहाँ ऊपर, आज हम नहीं है तो इस तरह से, तो कोई वो शिर्क नहीं हो सकता। लेकिन हाँ सजदा ना करे, सजदे की इजाजत नहीं दी गई है। करबला की ज़ियारत की फजीलत बता दीजिए। करबला की ज़ियारत की बे इंतहा है। अगर किसी को मालूम करना है तो कामिल ज़ियारा मोतबर तरीन किताब है, कामिल ज़ियारा उसका उर्दू में तर्जुमा हो गया, उसमें पढ़ें तमाम हदीसें मिल जाएंगे। अब उसकी ज़ियारत का ये है कि जितना टाइम करबला की ज़ियारत में लगता है, यानी अगर आज आप यहाँ से चलें करबला की ज़ियारत के लिए लखनऊ से रवाना हों और करबला पहुँचें और एक महीने के बाद या दो महीने के बाद वापस आएँ तो इतना टाइम आपकी उम्र में शुमार नहीं होगा। यानी अगर किसी की उम्र 80 साल है और उसने दो महीने ज़ियारत में लगा दिए तो वो 80 साल दो महीने ज़िंदा रहेगा, यानी वो शुमार उसकी उम्र में, उसके अलावा बे इंतहा नहीं बयान नहीं कर सकते हैं। और बहुत से लोग समझ भी नहीं सकते हैं, लेकिन अगर आप कामिल ज़ियारा किताब पढ़ें उर्दू में भी है इसका तर्जुमा है तो मालूम हो जाएगा बे इंतहा इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के फ़ज़ाइल हैं। बाद रवायतों में आया कि जिन्हें इमाम हुसैन की ज़ियारत की कान नमा कोई ऐसे ही ज़ार अल्लाह के अर्श, अल्लाह की ज़ियारत की अर्श के ऊपर अल्लाह नहीं दिखाई दे सकता, मगर लेकिन फजीलत की इंतहा को बयान करने के लिए जुमला इस्तेमाल किया गया इस तरीके से, बहुत उसके नहीं बयान कर सकता कोई। जिस तरह से जमात के लिए आया है, एक आदमी अगर जमात में आ जाए तो इतना सवाब, दो आदमी आ जाए तो 25 गुना 50 गुना 100 गुना बढ़ते बढ़ते उसके बाद जब सात या इससे ज़्यादा आ जाए तो क्या आया हदीस में, अगर इससे ज़्यादा जमात में आ जाए तो क्या आया हदीस में, कितना सवाब है कि फरिश्ते उसे नहीं लिख पाते हैं, अल्लाह अपने इल्म में महफूज करता। तो इमाम हुसैन इस्लाम ज़ियारत का इतना सवाब है कि कोई बयान नहीं कर सकता, वो खुदा ही बेहतर जानता है बस। मगर इस नीयत से ना करें कि हमें बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा, बल्कि इस नीयत से करें कि इमाम हुसैन की ज़ियारत करनी चाहिए, सवाब के अलग मसला। حسان صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد.